दिक्कत क्या? कमर में दर्द है डॉक्टर साहब। ये पूरे ऐसे करके, और ये पूरा पैर में भी दर्द आ रहा पैर है? में भी दर्द आ रहा है, ये यहाँ भी दर्द है। पीछे पिंडली में पूरे में आता है? हाँ, पिंडली में लेटो, उल्टे लेटो, यहाँ भी। उल्टे लेटो। हाथ नहीं, ये पीछे आ जाओ थोड़ा सा। हाथ पीछे करो, दोनों हाथ पीछे। ऐसे ही रखना है, हिलना डुलना नहीं है। ये हाथों को ऐसे कर लो। कितने दिन से है? 4-5 दिन से। ये पैर आपका छोटा है। हाँ, ये है वाकई में इसमें तो यार प्रॉब्लम। प्रॉब्लम इलियम के अंदर है। इलियम जो ये इलियम है, ये इलियम जो है इनका, ये ऊपर को ऐसे उठा हुआ है और ये इधर डाउन में है। तो अभी हमें इसको नीचे बैठाना है। करवट ले लो मेरी साइड, पासा ले लो मेरी साइड। ये लो। रिलैक्स, ढीला छोड़ दो। ढीला छोड़ दो, ढीला ढीला ढीला। उल्टे लेट जाओ। गर्दन बीच में, हाथ पीछे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दें और शेयर कर दें ताकि काफ़ी लोगों को फ़ायदा हो। जितना सहन हो बता देना। ठीक है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एम आर चौहान, फिजियोथेरेपिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर ऑस्टियोपैथ। और
मैं आज काफ़ी दिन में अब वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि अभी एक्चुअली मैं अभी भी पेशेंट मेरे पास ज़्यादा काफ़ी सीवियर प्रॉब्लम वाला भी पेशेंट आया, तो मैंने सोचा कि चलो बना दूँ और लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो। तो इसको जो था, इसकी जो स्पाइन की अलाइनमेंट है वो काफ़ी गड़बड़ाई हुई थी, तो हमने उसको करेक्ट किया है। मैंने पहले इसको चेक करा और चेक करने के हमने लेग लेंथ को चेक करा, उसकी लेग लेंथ जो है वो राइट साइड छोटी थी। फिर हमने उसको जो है फेसिया की थ्रू उसको रीड करने की, उसको अपना चेक करने की कोशिश की। उसके अंदर इसका इलियम जो है वो इम्बैलेंस था, तो इसलिए हमने उसको जो है करेक्ट करने की कोशिश करी। तो ऊपर हमें मसल स्पाज़म है काफ़ी, मसल्स के अंदर जो है काफ़ी जकड़न आई हुई थी, और इसकी वजह से हमने इसको IFT और कपिंग और कुछ जो है हमने फेसिया को रिलीज़ किया। और इसकी सर्वाइकल स्पाइन की अलाइनमेंट भी गड़बड़ है, मिस अलाइनमेंट है, हम इसको भी करेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको ये दर्द, ये भी दर्द है। ये ज़्यादा कौन सा, ये ज़्यादा। तो ये आएगा आपका C76545, तो 45 है। ये एक्जिला के सामने C765। पेशेंट को चला करके देखते हैं कि अब इसके क्या हाल है। हाँ अभी चल के देखो, अभी चल के देखो, हाँ चल के देखो, हाँ हाँ आराम आराम से, हाँ चलो चलो, हाँ चलो, अब तो सीधा हो गया। फ़र्क है काफ़ी, अब फ़र्क है। अब एक बार हम इनकी लेग लेंथ दोबारा से चेक करते हैं कि अभी दोबारा वैसे ही लेट जाओ उल्टे, लेग लेंथ इनकी बराबर हो गई है क्या, चेक कर लेते हैं। हाथ पीछे करो, हाँ कर दो। अब इनकी लेग लेंथ बराबर हैं, अब इनको ऐसी कोई वो नहीं है। अभी इनको हम जो है 2 से 4 इनको विजिट देंगे और 2-4 विजिट में ये बिल्कुल